हेलो फ्रेंड्स, निरुपमा होम किचन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूँ एक ख़ास प्रकार के ऑयल की रेमेडी जो कि बच्चों के लिए और बूढ़ों के लिए और सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। सर्दी के सीज़न में जब कभी जोड़ों में दर्द हो, हाथ पैर में दर्द हो, बच्चों को सर्दी जुकाम हो जाए या आप बच्चों को तो डेली ही इस ऑयल से मालिश कर सकते हैं। मतलब जो 3 साल से नीचे के बच्चे हैं उनके लिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एक बड़ा चम्मच तेल लिया है और उसमें डाला है आधा चम्मच अजवाइन, 6 लहसुन कलियाँ डाली हैं और डालेंगे आधा चम्मच मेथी दाना। तो अजवाइन और मेथी और लहसुन तीनों ही चीज़ें ऐसी है जो सर्दी के सीज़न में सर्दी से बचाव करती है और इन तीनों चीज़ों को हम ऐसे गरम कर लेंगे और तब तक इसे भूनेंगे जब तक ये ब्लैक ना हो जाए। और ये खास प्रकार का ऑयल ऐसा है, इसकी विशेषता ये है कि इससे बच्चे सर्दी जुकाम खांसी से बचे रहते हैं। और अगर आप डेली इसे अपने पैरों में रब करके लगाते हैं तो इससे पैरों में सूजन नहीं आती है और ना ही ऐंठन और जलन होती है। तो पहले के ज़माने में हमारी दादी इस तेल को ज़रूर से ज़रूर बना के रखती थी सर्दियों के सीज़न में। तो वही ज़माना आ गया है, क्योंकि दवा कितना खाएंगे और बच्चों को भी कितना खिलाएंगे। तो इस तरीके की जो घर की रेमेडी है, अगर इनका हम इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी हद तक दवाओं से बचाव हो सकता है। तो ये ऑयल हमारा रेडी है। इसको हमने ये डब्बे में कंटेन कर लिया है ये, और इस तरीके से हम इसको भर के रख लेंगे और जब ये ख़त्म हो जाए तो हम इसे दोबारा बना सकते हैं। और हम इसे पैरों में दर्द है, जलन है या सर्दी में आप यूं ही इसे लगा सकते हैं, इससे राहत ही मिलेगी। इस तरीके से रब करके लगाइए। इसी तरीके से आप बच्चों को भी मालिश करें, उनकी बॉडी में, सीने में, हाथ पैर में ऐसे मालिश करनी है। तो अगर अभी तक आपने चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरीके के वीडियो मैं डालती रहती हूँ, तो आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं और अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आऊँगी। इसी के साथ धन्यवाद।